Dear student, now we are going to start chapter number 3, The Day the Dam Broke. This chapter is very important as we studied chapter number 2, Reflection on the Reawakening East by Bertrand Russell. Now we are going to start chapter number 3, The Day the Dam Broke by James Grove Thurber. Now let's start with the introduction of the James Grove Thurber. Before starting introduction, please open your textbook. It will be easy for you to understand paragraphs and important points from the textbook as well. So as I have written on a board, James Grove Thurber, December 8, 1894 till November 2, 1961. American cartoonist, author, humorist, journalist, playwright and children's book author. He has written many short stories. He wrote many short stories and playwright and children book author. He was famous playwright, artist, humorist, journalist, and he was best known humorist of that time. And he was best known of his cartoonist short stories, published mainly in New Year magazines such as Catbird Seat. ज़्यादातर इनकी stories जो है इसमें publish हुई हैं. Now this is about James Grove Thurber introduction. Now let's read introduction from textbook as well. James Grove Thurber died in 1961, one of the foremost American humorists of modern time. He worked for some years on the Paris staff of Chicago Tribune, but is best known for association with the New Yorker, to which his witty article and amusing drawing attracted many readers. And he was famous for his amusing drawing as well. Except that among his most entertaining books, now I am telling you the name of the books. The name of the books are very important. Just note it down your register as well, because in examination they will ask you, okay, this book is written by James Grove Thurber. They will ask you different name. The Seal in the Bedroom, 1932. Let Your Mind Alone, 1937. Fable of Our Time, 1940, Man, Woman and Dogs, 1943, and The Beast and Me and Other Animal, 1948. These are the famous work of James Grove Thurber. And they will also ask you a name, James Thurber. It is written in a book, but they will give you MCQs like James Dash Thurber, James Grove Thurber. So note it down, complete name also. I will tell you MCQ is an important point, and note it down please when I am reading. So note it down also. And some entertaining autobiographical details are found in My Life and Hard Time. Now they will ask you, okay, tell me any autobiographical work of James Grove Thurber. So the name of the autobiographical work is My Life and Hard Time. ऑटोबायोग्राफिकल वर्क हम उसे कहते हैं जिसमें वो अपनी पर्सनल लाइफ एक्सपीरियंस को शेयर करें. तो माय लाइफ एंड हार्ड टाइम आप टॉपिक से समझ सकते हैं. माय लाइफ मतलब मेरी लाइफ में जो मैंने हार्ड वर्क किस तरह से हार्ड वर्किंग की, किस तरह से हार्ड टाइम गुजारा, एनी वाज द ह्यूमरिस्ट. तो ये चीज़ें जो है उसमें उन्होंने बयान की हैं. नाउ सी दिस चैप्टर, नोट इट डाउन. द डे द डैम ब्रोक इज अ गुड एग्जाम्पल ऑफ थर्बर्ट सर्डोनिक बट अफेक्शनेट व्यू ऑफ ह्यूमन बिहेवियर. Now, in this chapter, view, affectionate view of human behavior का मतलब ये होता है इंसान का जो है मुश्किलात में, मुश्किल वक्त में, जब कोई ऐसा डिज़ास्टर आता है या कोई र्यूमर या कोई अफवाह वगैरह कोई फैलाता है डिज़ास्टर सिचुएशन में, तो उस वक्त इंसान का रवैया कैसा होता है. इवन सेंसिबल पीपल समटाइम दे बिकम फूल, क्योंकि उनका जहन उस वक्त काम नहीं कर रहा होता जब कोई एमरजेंसी सिचुएशन होती है, कोई डिज़ास्टर सिचुएशन होती है, तो उस वक्त इंसान जो है कंफ्यूज हो जाता है. तो राइटर जो है मजाहिया वे में ये सारी चीज़ें बताता है कि इसमें पढ़े लिखे सेंसिबल लोग भी होते हैं, दे बिकम फूल इन एन एमरजेंसी काइंड ऑफ सिचुएशन. नाउ लेट्स सी व्हाट हैपेंड, किस तरह से कोई वाक्या पेश आता है. नाउ वी आर गोइंग टू रीड. माई लाइफ, माई मेमोरीज ऑफ व्हाट माई फैमिली एंड आई वेंट थ्रू ड्यूरिंग द 1930 फ्लड इन ओयो I was gladly forget, and yet neither the hardship endured nor the turmoil and confusion experienced can alter my feeling towards my native state and city.
I am having a fine time now and wish Columbus were there. But if anyone ever wished city was in hell during that frightful and perilous afternoon in the 1913. Now, writer is talking about the event of the 12 March 1913. He's talking about his native city Columbus in USA. ओहायो रिवर जो था उस पर जो डैम था उसके टूटने की जो अफवाह होती है वो लोगों में फैल जाती है। वो अपने बचपन का राइटर जो एक वाक्या बताते हैं कि किस तरह ये अफवाह लोगों में फैल जाती है बंद टूटने की, या जो ओहायो रिवर पे जो बंद था और नेटिव सिटी था कोलंबस जो जो यूएसए में जो जो बैटन जो ग्रव थर्बर का जो आबाई गाँव जिसे हम कहते हैं या शहर था, तो कोलंबस जो था उस वक़्त कह रहे हैं कि लोग जो थे वहाँ अफरा तफरी में थे। कोलंबस वॉज द नेटिव सिटी ऑफ जेम्स ग्रोव थर्बर। लोग अफरा तफरी में थे और वहाँ पे सारे लोग परेशान थे। और क्यों परेशान थे? क्योंकि वहाँ पे जो लोगों ने एक अफवाह फैलाई थी कि बंद टूट गया है और सारे लोग जो है अफरा तफरी में भाग रहे थे। नाउ सी व्हाट हैपेंड। वो अपने, मैंने आपको बताया कि पर्सनल लाइफ के बारे में ऑटोबायोग्राफिकल पॉइंट्स भी इसमें बताए गए। अब वो अपने ग्रैंडफादर के बारे में बता रहा है। क्या बता रहा है? ग्रैंडफादर स्पेशली रोज टू द मैग्निफिशेंट हाइट विच कैन नेवर लूज देयर स्प्लेंडर फॉर मी इवन दोज रिएक्शन टू द फ्लड वर बेस्ड अपॉन प्रोफाउंड मिसकंसेप्शन नेमली दैट नेथन बैडफोर्ट फॉरेस्ट कवरली वॉज द मीनेस्ट वी वर कॉल्ड अपॉन द फेस एंड the grandfather sternly forbid, brandishing his old army saber in his hand, let the sun come. He rode meanwhile, hundreds of people were streaming by a house in a wild panic, screaming, go east, go east. And we had to stun grandfather with the ironing board. Indeed, we were by the inert form of the gentleman. Now he was 6 feet and weighed about 170 pounds. This point they will ask you also in exam. Now James Thurber grandfather weight was almost 170 pound and he was heavy man। और इस तरह भी पूछ सकते हैं कि मतलब जो है 170 pound इसमें किसका वेट था, James Thurber का, grandfather का, तो ये चीज़ें आपसे पूछ सकते हैं। Now let's see what happened। इस तरह स्टोरी स्टार्ट थी, मैंने आपको बताया जैसे ये अफवाह किस तरह फैली, हम इसको रीड करेंगे। James Thurber के जो grandfather थे वो इसको नहीं मान रहे थे कि बंद टूटा है, और बाहर जब वो सुनते हैं कि देर इज़ स्क्रीमिंग आउटसाइड, लोग चिल्ला रहे हैं गो ईस्ट मशरक़ की तरफ जाओ, मशरक़ की तरफ जाओ, मशरक़ की तरफ भागो, तो उस वक्त James Thurber के ग्रैंडफादर ये समझते हैं कि शायद ये दुश्मन की कोई जैसे जो फौज वगैरह है और हमें रेडी रहना चाहिए, हमें उनसे लड़ना चाहिए। तो वो जो है इसको नहीं समझ पाते कि लोग क्यों भाग रहे हैं और उसका जो है उस पर यकीन नहीं करते। तो मजबूरन James Thurber जो है वो कहते हैं हमने अपने ग्रैंडफादर को जो आयरन रखी होती है उससे वो उनके सर पे मारते हैं, ये बिकम अनकॉन्शियस, वो बेहोश हो जाते हैं। फिर वो उनको वहाँ से लेके जाते हैं और सारे लोग ईस्ट की तरफ भाग रहे होते हैं, तो ये भी कोशिश करते हैं कि अब हम अपना घर छोड़कर ईस्ट की तरफ भागें। नाउ सी व्हाट हैपेंड नेक्स्ट। लेटर व्हेन द पैनिक हैड डाइड डाउन पीपल हैड गॉन रादर शीपिशली बैक टू देयर होम। शीपिशली मीन्स साइलेंटली, ये भी आपसे पूछ सकते हैं। एंड टू द मिनिमाइजिंग द डिस्टेंस दे हैड रन एंड ऑफरिंग वेरियस रीजन फॉर रनिंग सिटी इंजीनियर पॉइंटेड आउट इवन इफ द डैम हैड ब्रोकन द वाटर लेवल वुड नॉट हैव राइजन मोर देन 2 additional inches। देखें कितनी फनी बात है, कह रहे हैं किसी ने ये नहीं सोचा जो सिटी इंजीनियर अनाउंस करते हैं कि लोग जो भाग रहे हैं इवन अगर डैम टूटा भी होता तो पानी की सतह जो है 2 inches से ज़्यादा नहीं होती और फ्लड जो है कोई ख़तरा नहीं होता 2 inches पानी से, लोगों के घरों तक पानी नहीं आता क्योंकि वो ऊंचाई पे सब बने हुए थे। तो ये लोगों के जहन में नहीं था एंड पीपल स्टार्टेड रनिंग और एक र्यूमर में आ जाते हैं, सारे लोग भागना शुरू कर देते हैं विदाउट इवन थिंकिंग दे स्टार्टेड रनिंग टूवर्ड्स ईस्ट। और उस ज़माने में एक और राइटर पॉइंट बताते हैं। नाउ ओपन द पेज नंबर 34। Only a rise up some 95 feet could have caused the flood water to flow over High Street, the thoroughfare that divided the east side of the town from the west. Writer कहता है only a rise up 95 feet of water could have caused the flood water goes through home like उनके घरों की तरफ जो है run through homes या उनकी तरफ आ जाना। कितने इंचज तक पानी राइज हो? 95 feet।
और राइटर क्या कह रहा था, पहले 2 additional inches तक पानी आने के खतरात थे। तो देखें, किसी के जहन में ये नहीं था, यही होता है कि सम टाइम इट क्रिएट ऑक्स। हम जब किसी ऐसी सिचुएशन में आ जाते हैं, जब कोई डिजास्टर सिचुएशन होती है, हमें कुछ समझ नहीं आ रही होती, हम उसको बिलीव कर देते हैं, सोचते समझते हमारे जहन में कुछ पॉइंट आते हैं और उसको हम जो है यकीन कर लेते हैं। नाउ कुछ पॉइंट्स मैंने लिखी हैं जो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड दिस चैप्टर। बेसिक पॉइंट जो है वो उसमें से आपसे पूछते हैं। नाउ व्हाट इज आयरनी, राइटर ने इसमें आयरनी भी यूज़ की है। इट इज़ अ पार्ट ऑफ फिगरेटिव स्पीच। इट मीन्स एक्सप्रेशन ऑफ वंस मीनिंग बाय यूजिंग लैंग्वेज दैट नॉर्मली सिग्निफाई ऑपोजिट, मीन्स वर्ड विच हैज़ ऑपोजिट मीनिंग। आयरनी कहते हैं वर्ड विच हैज़ ऑपोजिट मीनिंग, जो अल्फाज हम मुँह से बोल रहे होते हैं एक्चुअली उसका मकसद कुछ और है। किसी को जो ह्यूमरस वे में बोलना, जस्ट लाइक राइटर यूजेस सटायर समटाइम इन ऑर्डर टू एक्सपोज द वाइस और फॉली ऑफ सोसाइटी। और इसके अलावा ह्यूमर, या हम कहते हैं ये ह्यूमरस राइटर है, मजाहिया राइटर है, किस तरह का ह्यूमर होता है, लाइक सम जैसे इंसान जैसे 5 senses काम करते हैं। नाउ सी क्वालिटी ऑफ बीइंग अम्यूजिंग और कॉमिक स्पेशली एज एक्सप्रेस इन लिटरेचर और स्पीच। कॉमिक काइंड ऑफ सिचुएशन या इंसान में ऐसी क्वालिटी होना, विट होना, ह्यूमर होना, कोई एंड टाइम पे उसके जहन में ऐसी बातें, ऐसी मजाहिया या ऐसी कॉमिक काइंड ऑफ सिचुएशन जो लोगों को अच्छे अंदाज में समझा दे। विट, शार्प सेंस ऑफ माइंड, कैपेसिटी फॉर इन्वेंटिव थॉट, क्विक अंडरस्टैंडिंग, जैसे इंसान की सोच समझ होती है, जल्दी किसी चीज़ को समझ जाते हैं, फौरन उसका जो है मतलब निकाल लेते हैं, समझ जाते हैं, लाइक क्विक अंडरस्टैंडिंग ऑफ समथिंग, ठीक है, या क्विक टू डिसीजन, सोच समझ के उसी का डिसाइड कर लेना। र्यूमर, र्यूमर हम किसे कहते हैं, अफवाह को बोलते हैं। नाउ सी करंटली सर्कुलेटिंग स्टोरी और रिपोर्ट ऑफ अनसर्टेन और डाउटफुल ट्रूथ, जिस जो अनसर्टेनिटी हो, डाउट हो, जिस पे आप शक करें, जो आपको लगता हो इट माइट नॉट बी ट्रू, सच नहीं हो सकता, इट माइट बी फॉल्स। एंड नेक्स्ट इज मोब मेंटेलिटी। नाउ राइटर हैज़ डिपिक्टेड द मोब मेंटेलिटी ऑफ द ह्यूमंस। इसमें इंसानों की या लोग जो भाग रहे होते हैं उसकी मोब मेंटेलिटी बड़े अच्छे तरीके से डिपिक्ट किया या बयान किया है। मोब मेंटेलिटी हम स्पेशल किसे कहते हैं, नाउ सी इसमें बहुत आपको इंपॉर्टेंट ये समझना। नाउ दे विल आस्क यू ऑल्सो व्हाट इज मोब मेंटेलिटी। वैसे मोब हम कहते हैं क्राउड को, मेंटेलिटी कहते हैं जहनीत को। स्पेशली इन एन एमरजेंसी या कोई डिजास्टर्स कंडीशन है, ऐसी सिचुएशन है, उसमें इंसान का जहन किस तरह काम करता है, या लोगों का हुजूम जो होता है, लोग क्या करते हैं, दे ओनली बिलीव, जो जो लोग बोल रहे होते हैं उस पर यकीन कर देते हैं और फॉलो करते हैं, इन ए क्राउड स्पेशली। आई हैव रिटन डिस्क्राइब हाउ ह्यूमन एडॉप्ट बिहेवियर एंड फॉलो ट्रेंड बेस्ड ऑन द सर्कल ऑफ द इन्फ्लुएंस। लोग जैसे देखिए, फॉर एग्जाम्पल इफ हंड्रेड्स ऑफ पीपल आर रनिंग, इफ आई एम आउटसाइड रोड, मैं 100 को देखूंगा, आई ऑल्सो स्टार्ट रनिंग, बिकॉज मैं देखूंगा ये लोग भाग रहे हैं, मैं भी इनके साथ भागूं, देन लेटर ऑन आई माइट आस्क रीजन, दिस इज नेचुरल समहाउ। तो हम कहते हैं कि बाकी लोगों को देख के फॉलो करते जाना, भागते जाना, इसमें भी ऐसा ही होता है। राइटर कहता है जब 100 लोग भाग रहे होते हैं, एक दूसरे को देख के और भी लोग भागना शुरू कर देते हैं, वो समझते हैं समथिंग इज रॉन्ग, कुछ ना कुछ गलत है, तभी ये लोग भाग रहे होते हैं विदाउट आस्किंग एनी रीजन। अंडरस्टैंड, नाउ स्टार्ट। द फैक्ट दैट वी वर ऑल एज सेफ एज किटन अंडर द कुक स्टोव डिड नॉट हाउ एवर अज्वेज इन द लीस्ट फाइंड डिसअपीयर एंड ग्रोटेस्क डिस्पेरेशन व्हिच सीज्ड अपॉन द रेजिडेंट। राइटर कहता है हम सेफ थे, वी वर सेफ, जैसे जो है हमें कोई ऐसी खतरनाक सिचुएशन वहाँ पे नज़र नहीं आ रही, उस वक्त हम सेफ थे। नाउ लोगों के साथ क्या क्या हुआ, लोग किस तरह अफरा तफरी में फंस गए, किन किन के साथ क्या क्या हुआ, क्या क्या वाक़या हुआ जिसमें लोगों को शर्मिंदगी महसूस होती है, वी विल डिस्कस द इम्पॉर्टेंट वन बाय वन। नाउ इसमें डॉक्टर मैलोरी का बताया हुआ है, लुक लाइक रॉबर्ट ब्राउनिंग विद अ वाइट बियर्ड, ही वॉज इंटेलिजेंट मैन, उसके साथ क्या हुआ, एक लेफ्टिनेंट कर्नल होता है, वॉज अ सेंसिबल पर्सन, उसके साथ क्या हुआ,
जैम थर्बर अपनी एडिट टेलर जो उसकी खाला होती है उसके बारे में बताते हैं कि इवन कि उनके साथ क्या हुआ और एंड में हाउ पीपल सरप्राइज या एंड में लोग जो होते हैं हाउ पीपल शॉक्ड और क्या उनको जब ये न्यूज़ मिलती है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है तो लोग किस तरह बिहेव करते हैं, ये चीज़ें हम जो है इसमें स्टेप बाय स्टेप हम डिस्कस करेंगे। नाउ वी आर गोइंग टू रीड द थर्ड पैराग्राफ ऑफ पेज नंबर 34। द कोलंबस ओयो ब्रोकन डैम rumor began. Now how the rumor started, how the rumor began, how the panic appeared to have started, ये question आपसे exam में पूछते हैं, how the panic appeared to have started, ये panic किस तरह लोगों में फैला। As I call it about noon of March 12, 1914, High Street, the main canyon of trade, was loud with placid hum of a business and buzzing of a businessman arguing, computing, reading, offering, refusing, compromising. And later on, other men were making their little boast and their little gesture. Suddenly, somebody began to run. Now, this is very important from that point. Kis tarah rumor phailta hai? Suddenly, somebody started run. And it may be that he had simply remembered all of the movement and engagement to meet his wife. Understand? And for which he was now frightfully late. Whatever it was, he ran east on the broad street towards the Marmore restaurant, one of the famous restaurant, favorite place for a man to meet his wife. Somebody else began to run, and perhaps a newsboy in the High Street, and High Street, another man, a poorly gentleman of affair, broken into trot inside of 10 minutes. Everybody on High Street. Now, इस तरीके से ये सारी चीज़ें हुई। लेट्स एक्सप्लेन कैसे हुआ। 12 मार्च 1913, पेरिलस आफ्टरनून, ये सब किस तरीके से र्यूमर स्टार्ट होता है। राइटर कहता है एक आदमी जो होता है, ही वॉज टॉकिंग ऑन फोन विथ हिज वाइफ, उसको एक चीज़ याद आती है कि उसने अपनी वाइफ से प्रॉमिस किया था कि वी विल मीट एट दिस मार्मोर रेस्टोरेंट, एंड सडनली ही फॉरगॉट, वो भूल जाता है। जब उनको पता चलता है, ही स्टार्टेड रनिंग, भागना शुरू कर देता है टूवर्ड्स द मार्मोर रेस्टोरेंट। एंड ये भी डिटेल में अगर मैं थोड़ा बताता चलूँ स्टोरी को, वो फोन में कहता है डैम शट आई गॉट लेट। डैम शट, डैम शट हम कब कहते हैं, जब कोई चीज़ फॉर एग्जांपल मेरे हाथ से इंक गिर जाए या फिर कोई चीज़ हमसे कोई मिस्टेक हो जाती है, हम बोलते हैं डैम शट, और भाग भी रहे होते हैं। लोगों में वैसे ही डर होता है उस वक्त। किसी ने ये डैम शट को सुना, वर्ड डैम को डी ए एम एन हम कहते हैं, तो किसी ने ये समझा डैम, ये आदमी चिल्ला रहा है डैम और भाग भी रहा है, इट मीन्स डैम इज ब्रोकन, बंद टूट गया, अंडरस्टैंड, और पानी हमारे घरों तक आ जाएगा। और न्यूज़पेपर बॉय जैसे न्यूज़पेपर लेके भाग रहे होते हैं, तो लोगों ने इसको भी डाउट समझा। एंड कह रहे हैं बस ऐसे ही हुआ, उस आदमी ने जैसे ही कहा डैम शट, एवरीबडी स्टार्टेड रनिंग टूवर्ड्स ईस्ट। Somebody cried, "Dam has broken," and "Dam has broken, dam has broken," and everybody started running towards east. सब east की तरफ भागते हैं। कहते हैं within 10 minutes, hundreds of people on the road. They started running towards east. They were screaming, "Dam has broken, dam has broken." बंद टूट गया है, east की तरफ भागें, मशरक की तरफ भागें, पानी आपके घरों तक आ जाएगा। ये इस तरह से जो है एक किस्म का rumor जो है वो start हुआ। Now we will continue lecture number 2 from the page number 34. Just note it down, please. We will continue.